Happy New Year from my side to all of my friends and family members who are still supporting me on my YouTube channel, and I would like to share my experience of New Year's Eve with you guys. It was a fireworks show happened in Brussels, and as you can see how beautiful it is. मैंने expect नहीं किया था कि 30 minutes से class करेगा, but it did. Not only that, I was also expecting कि सब कुछ एक time पे होने वाला है and there's not gonna be a theme they're gonna follow or a step by step thing, but they did. और यही चीज़ थी जिसने फायरवर्क शो को 4 चांद लगा दिए थे। इस तमाम शो के अंदर बहुत ज़्यादा हल्ला गुल्ला था, बहुत शोर मचा था, लेकिन सिर्फ 5 मिनट के बाद लोग उस मोमेंट को एंजॉय करने लगे और बिल्कुल सन्नाटा था, बिल्कुल खामोशी थी, विच वॉज मेकिंग इट इवन मोर ब्यूटीफुल। मैं आपको इस पूरे फायरवर्क शो का एक क्लिप दिखाऊंगा विच इज़ माई फेवरेट। लुक एट दिस, पूरा आसमान ग्लो कर रहा था और ये इतना प्यारा था, आई विश यू कैन वॉच इट। और इसके बाद हम गए वापस अपने घर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियोज, बाय।